अस्सलाम फ्रेंड्स, मैं आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। और आज हम आपके लिए एक न्यू ट्रिक लेके आए हैं। ये ट्रिक है कि ये हमारे पास एक एलईडी बल्ब है जो चल नहीं रहा। तो चलो अब हम इसको रिपेयर करते हैं। सबसे पहले हम इसका फॉल्ट ढूंढने के किस में फॉल्ट कौन सा है। ये देखिए दोस्तों, हमें ऑन करते ही इसको खोलते ही पहला फॉल्ट नज़र आ चुका है। ये फॉल्ट है, ये देखें, ये लाइट आपको नज़र आ रही होगी कि इसमें एक सुराख है। सुराख में ये देख रहे हैं कि ये एलईडी बल्ब जल चुका है। इसमें ये जो सी ये एलईडी ये जल चुकी है। अब हम इसको उतारेंगे और इसको शॉर्ट करेंगे। इसके दोनों पॉइंट आप आपस में मिला देंगे और ये चल जाएगा। अगर ना चला तो इसका फिर मेन मसला इसमें होगा। पहले हम ये करते हैं और आपको मैं टाइम बचाने के लिए वीडियो ज़्यादा स्टॉप करूँगा ताकि मैं उतार सकूँ। चलिए दोस्तों, ये हमने ये एलईडी बल्ब उतार लिया है। जो देख रहे हैं, ये हमने उतार लिया है। अब हम इसको सोल्ड करेंगे और इसको शॉर्ट करेंगे। देखिए दोस्तों, हमने ये थोड़ा सा सोल्डर लिया। सोल्डर को हम इस तरह सोल्ड करेंगे। आप जितना ज़्यादा हो सके ब्राउज़र इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ब्राउज़र से ये कली में सफाई आती है। देख रहे हैं दोस्तों, अब हम इसको शॉर्ट कर देंगे। अगर आपके पास तार है तो तार से शॉर्ट कर दें, पर हम इसको डायरेक्ट ही शॉर्ट करेंगे। देखिए दोस्तों, ये शॉर्ट हो चुका है और अब हम इसको चलाएंगे। चलिए दोस्तों, अब हम इसको टेस्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये बल्ब बिल्कुल ठीक हो चुका है। अब मेरी आपसे ये गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और बेल आइकन को प्रेस लाजमी करें। देख सकते हैं दोस्तों, ये फॉल्ट था छोटा सा।